पुनीत सुपरस्टार लड़का कॉट पैंट में बेहतरीन। अब टिकुरी यहाँ से ले लिए अपना केला अनार। ये देखिए अभी दोपहर के टाइम में सुनसान है, अनार इस बार ताजे आए हो गए जब अरे छूने के लिए। खुश रहो खुश रहो खुश रहो। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं सब लोग ठीक होंगे। तो गाइस अभी आ गए थे बिहारा छोड़ रहे मम्मी को, तो अभी बज चुके हैं 10:36। तो आज अपना ट्रिप लगाए थे कि बिहारा कितनी दूर है। तो देखिए 11.8 था, यानी कि 12 किलोमीटर था। अभी लगभग 100-200 मीटर आए हैं यहाँ पास लौट के छोड़ के। अभी यहाँ रास्ते में खड़े हुए हैं, अभी चलते हैं आगे। ये देखिए 10:37 हो चुके हैं। इधर बंदर चढ़े, उधर देखिए आवाज़ कर रहे हैं तेज़ तेज़। तो अपना घर जाने का टाइम हो गया, क्योंकि जाएंगे अभी, नहाना खाना भी नहीं है। तो चलिए निकलते हैं यहाँ से। फ्यूल भी लो चल रहा है, कब से फ्यूल इसमें डराए थे। अभी भी 2 पॉइंट है, यानी पहले पॉइंट में 2-2.5 लीटर रहता है, उसके बाद एक पॉइंट में 1 लीटर रहता है। तो चलिए जाते हैं अभी घर। तो आज अभी पहुँच गए हैं घर। बहुत तगड़ी धूप हो रही है, अब नहाएंगे फिर खाना खाएंगे, क्योंकि दोपहर हो चुकी है। अभी पहुँचे हैं लगभग 11 बजे के लगभग। इधर लल्ला भी आ गया है पीछे पीछे, पूरा दिन आम खाता है। ये पूरा कपड़ा खराब करके रखा है एकदम। खा चुके हो आम? अभी और खाओगे? हम ना खाओगे? वो तो पानी वाले आए। पानी वाले? वो नहीं, मशीन चली। अच्छा मशीन। ये बोतल रहे थोड़े डाल रहे। तो भाई जब नहा लेते हैं। इधर आग लग गई थी, देखिए धुआं दिख रहा है मेरे को। तो उधर देखने गए तो कोई लगाया है, इधर आग लग गई है, वो देखिए वहाँ पर। तो अभी बुझा दिया, कोई लगे थे। इतना दोपहर में आग लगा देते हैं। इनका तो रिचार्ज ख़त्म, तो पूरा दिन नेट चाहिए इनको। क्या नेट का करोगे? ज़रूरी नहीं है नेट, पढ़ाई करो। तुम्हारा एडमिशन हो गया, पढ़ने नहीं जाओगे? नेट का करोगे? फालतू इंस्टाग्राम चलाओगे, देखना। ये इंस्टाग्राम में हूँ बिहारा। सीधे हमारे साथ आ गया है, ये देखिए पुनीत सुपरस्टार लड़का कॉट पैंट में बेहतरीन। अब बॉडी वॉडी थोड़ी टाइट कर लिया शर्ट, जैसे बॉडी समझ में आए। बॉडी वॉडी है नहीं, ये पता नहीं कहाँ ढूंढ रही है। ये देखिए दिखा नहीं रही ब्लॉग में। ये पता नहीं कहाँ निकाल रही है, अलमारी से रख रही, निकाल रही, कुछ समझ में नहीं आ रहा। ये तो अब आम भी नहीं का पूरा दिन ऐसे आराम से वहीं कुर्सी रख लेगा, डंडा, अब फिर बैठ के बीनेगा, क्योंकि इतना बच्चे परेशान करते। क्या कराना है? किसका रिचार्ज? बताओ हाल चाल। फिर से उल्टा चप्पल, इतना बड़ा हो गया बुढ़ा, हमेशा उल्टा चप्पल पहनता। चलिए अब चलते हैं। अपना चाबी अभी तो ले लिए हैं। ओ चाबी का तो पता ही नहीं कहाँ गई। हाय हाय हाय, ये रही। तो चलिए चलते हैं। अब ये भी दूसरे चैनल के लिए वीडियो शूट करेंगे। तो आ गया है अपना चेला, बढ़िया। सीधा पहन लो, चलो निकलो इधर से, मैं निकलूँ, रास्ता दो। होगा ये भी चश्मा भूल गया, तो चश्मा लगा लिए। देखिए बढ़िया लग रहा है, एकदम एकदम नीला नीला मेरे को दिखता, पूरा धूप में भी नीला। रजनीकांत क्या? खुदाई वाला है। खुदाई वाला इधर रखा बेलचा, तो बोला ये क्या है? खुदाई वाला है। अभी प्याज इतना रखा है तो बढ़िया है, थोड़ा बहुत में कोई दिक्कत नहीं। किनारे रखा, चलते ही 1:15 हो चुके हैं। 1:30 बजे छुट्टी हो जाएगी। फिर भी 15 मिनट में पहुंच जाता हूँ, लगभग 17 मिनट लगता है मेरे को। 12 किलोमीटर है, कोई दिक्कत नहीं। सुपर बाइक है अपनी, कब काम देगी हाई स्पीड में चलाने के लिए। अब तेल का देखिए लो फ्यूल हो गया, तेल डलाए तक नहीं है। क्या है? चालू हो जाता है। अच्छा चालू कर दो, चालू कर दो लल्ला, इधर से चालू कर दो। ये बटन इधर आओ, इसको दबाओ। डर गया, दबाओ। चालू, लल्ला चला लिया, अच्छा है। तो चलिए अब चलते हैं सीधे। तो गाइस अभी हमारे साथ में जा रहा पुनीत। ये देखिए अभी यहाँ पहुँच गए हैं देवरा। आप थोड़ा लेट हो गए हैं, जल्दी में जा रहे हैं। ये मोड़ में सबसे ज़्यादा एक्सीडेंट होते हैं, बहुत खतरनाक मोड़ मानी जाती है।
तो इनको लेके जा रहे हैं यहाँ, तो बोलते हैं हमको भी घुमा दो, तो इनको घुमा देते उसके बाद तो हम ऐसे भी कम ही आया करेंगे। अभी आना पड़ेगा 2-4-6 दिन 10 दिन, जैसे जैसे टाइम है। देवरा चिरकड़कोर बन गई तो बहुत बढ़िया हो गया है। देखिए कैसे गांव में 5G चल रहा, वाह। ऐसे ऐसे गांव में 5G हमारे समाज में पकड़ता छोड़ता है। तो भाई यही पहुंच गई टिकुरी, यहाँ से ले लिए अपना केला अनार। ये देखिए अभी दोपहर के टाइम में सुनसान है। अनार इस बार ताजे आए, उस बार थोड़ा ख़राब था। ये इधर केला 1 दर्जन ले लेते हैं। उसके बाद रिचार्ज भी कराना था, तो क्या पता क्या कराते हैं क्या नहीं। मोबाइल का दुकान तो सामने ही है, हम मम्मी को वहाँ खड़े कर दिए, देखे वहाँ वेट कर रहे हैं, वो बाइक दिख रहे उधर। चाबी मेरे को भूल जाती तो अभी है, मेरे को ध्यान नहीं रहता, बाइक नहीं लगी रहती। तो इनका 100 रुपये ट्रांसफ़र करते हैं, 100 रुपये कैश देते हैं। तो गाइस इधर खड़ी है अपनी बीस्ट, इधर ले लिए हमारे में सेला था। तो गाइस अभी पहुँच गए हैं घर। कुत्ता को क्या खिला रहे हो बताओ? मुर्गा इतना बड़ा हो जाएगा, मुर्गा इतना बड़ा हो जाएगा। कौन? कुत्ता। कुत्ता का मुर्गा खवाओ इतना बड़ा हो जाएगा? हाँ। तो न खिलाया करो उसको, वो फिर काटने लगेगा, मांस का आदी हो जाएगा, उसके मुंह में लग जाएगा मांस। चलिए इसको रख देते हैं अनार, ये केला रख दो, इधर इसको दे दो लल्ला को। केला खाओगे? पैर कौन छुएगा फिर? पैर छुओगे तबे केला पाओगे, पैर छुओगे तबे केला पाओगे, ऐसे नहीं। पैर पड़ोगे जब, अरे छूने के लिए। खुश रहो खुश रहो खुश रहो। इतना ठंडा पानी ना पियो, धूप में आने के बाद नहीं बीमार हो जाओगे। चलिए इसको रख देते हैं पहले, फ्रिज में ख़राब नहीं होगा, ख़राब भी हो गए थे पूरे। तो गाइस अभी आ गए अपना मूंग की कटाई करने, थोड़ा थोड़ा करके काटेंगे, ये काटेंगे थोड़ा सा मैं काट दूंगा। ये हंसिया लेके आए, वैसे पापा आके अपना काट लेते हैं, हम लोग इसमें ज़्यादा ध्यान देते नहीं हैं। अपना ब्लॉग बनाने भी, दूसरे चैनल के लिए वीडियो बनाने भी जाना पड़ेगा, नाला साइड जाएंगे क्योंकि स्ट्रीम के 2-4 वीडियो और शूट करने हैं उसके बाद। तो चलिए इसको काट के रख देते हैं, उसके बाद मिलते हैं आपसे। ये देखिए मूंग तोड़ तोड़ के खाए। तुम कहाँ पढ़ते हो? विद्या मंदिर। क्या? विद्या मंदिर। अच्छे से बताओ, एक एक अक्षर करके बताओ। महेश मोरियल विद्या मंदिर। महेश मेरियल महेश मोरियल। मोरियल? हाँ। अच्छा कहाँ पढ़ते? रीवा में? दिखाओ ये कहाँ लिखा है। मेमोरियल विद्या मंदिर हायर सेकेंडरी स्कूल है, ये बता रहा मैं मेमोरियल। क्या तुम स्कूल का नाम नहीं बता पाते गधे प्रसाद। तो कहीं जब ये अपना मुंह तोड़ लिए हैं, इसको देखिए ये गया था चोरी करने अंदर, ये अपना ही खा रहा था पैकेट वाला चुरा चुरा के, इसको डांटे हैं तो इधर आके बैठ गया। देखिए है तो बहुत चालाक, होशियार लोमड़ी। अब पता चला पन्नी की आवाज़ से, अब इसको डांटे तो पूरा छोड़ के कैसे आ गया, जैसे कुछ नहीं पता इसको, कोने में आके पड़ा चुपचाप। चोरी करेगा? हैं? बोल चोरी करेगा? कुछ नहीं, शांत होगा। ये भी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है इस समय, पता नहीं कैसे पानी गिरने के बाद फिर से गर्मी बढ़ने लगी। तो अभी जाते हैं अपना गार वार लगा लेते हैं पहले, तो हम ब्लॉग भी छोटा सा ही बनाते हैं, क्योंकि अब देखते हैं कल से, अगर कल या परसों मैं आपको अच्छी जगह ले जाऊंगा घुमाने, तो दिखाऊंगा कहाँ जा रहे हैं। आप लोग वीडियो को स्किप मत करिएगा, अच्छे से बने रहिए, रोज़ वीडियो को देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो भी आपके अगल बगल हैं आस पड़ोस में, उसको सब लोगों को वीडियो शेयर करिए, सब्सक्राइब करने को बोलिए, क्योंकि अब अच्छे वीडियो आने अब बाकी हैं। तो चलिए गाइस, कैसा लगा मेरा वीडियो? अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल देन बाय बाय।